दूर कहीं सहरा में एक परिंदा रहता था जिसने कुछ अंडे दिए और उन अंडों की बड़ी हिफाजत करता था। लेकिन एक बड़ा मोटा हाथी उस अंडों के ऊपर बैठ गया। उस परिंदे ने उस हाथी को उठाने के लिए सर तोड़ कोशिश की, लेकिन बेसुध कुछ भी ना हुआ। आखिरकार वो दो पत्थर ले आया। पत्थरों की मदद से उसको सपोर्ट किया उसको उठाने की, लेकिन हाथी उठने का नाम ही नहीं ले रहा था और एक पत्थर उस परिंदे के सर पे आ पड़ा। बड़ी मुश्किल से उसने उस हाथी को उठाया और अपने अंडों को अपने पीठ पे उठा के भाग खड़ी हुई। हाथी के बैठने से एक फ़ायदा ये हुआ कि एक बच्चा उसमें से निकल आया। जब हाथी के डर से वो अपने अंडों को भगा के लेके जा रही थी, तो अचानक से एक और जानवर उसके पीछे भाग पड़ा।